महाराष्ट्रात लोकसभा निवडणुकीत उतरणार असल्याचे समाजवादी पार्टीने ठरवलेलं नाही आहे आम्हाला युती करण्यासाठी एका विचारावर चालणारा पक्ष हवा आहे पण तसं महाराष्ट्रात पाहायला गेलं तर काँग्रेस आणि शिवसेना ठाकरेकड दोन दगडावर पाय ठेवतात हो मुस्लिम समाजाला पाच टक्के आरक्षण मंजूर होऊन सुद्धा काँग्रेसने ते दिलं नाही अशी भूमिका अबू आझमी यांनी मांडली तसेच लोकसभा निवडणुकीवर बोलताना अबू आझमी म्हणाले की एका लोकसभा मतदारसंघाच्या निवडणुकीसाठी मोठा पैसा मोजावा लागतो इतर पक्ष जवळपास पन्नास करोड इतका खर्च करतात पण समाजवादी पार्टी तसं करू इच्छित नाही त्यामुळे आम्ही लोकसभा निवडणुकीत उतरणार नाही मैं लोकसभा इलेक्शन भी अभी समाजवादी पार्टी ने तय नहीं किया जब की समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में एक बडी पार्टी है उसने अलायंस किया हुआ इंडिया अलायंस वहाँ पे कांग्रेस और तो समाजवादी पार्टी का अलायंस पूरा हो गया है हम यहाँ देख रहे हैं वेट एंड वॉच क्या करना चाहिए हमारे को क्योंकि देखिए सामने हमें एक हमें ऐसे लोग साथ चाहिए जो लोग रियल में जो कहें वो करें अब मैं देख रहा हूँ कि कांग्रेस हो या बीजे या शिवसेना हो ये ये लोग दो नाव पे खड़े रहते हैं एक तरफ सिकुलरिजी बात करते हैं एक तरफ कमन दल, कमल काम करते हैं अगर मैं कांग्रेस के साथ जाता हूँ तो ठीक है मेरे को अगर मजबूरी है कांग्रेस के साथ चला जाऊँ लेकिन मैं कांग्रेस के नेताओं से, से पूछूँ कि जो पाँच परसेंट रिजर्वेशन का नोटिफिकेशन आप ही लोगों ने लाया था और हाई कोर्ट ने कह दिया कि दे दो तो फिर आपने क्यों नहीं दिया जनता पूछ रही है हमसे हम जाएंगे जनता के बीच में तो लोग कहेंगे भाई आप उन्हीं के साथ खड़े हो ना कि जिन्होंने नोटिफिकेशन जिन्होंने नोटिफिकेशन निकालने के बाद उनकी सत्ता आने के बाद भी उन्होंने रिजर्वेशन नहीं दिया इसी तरह से उद्धव जी हैं वो दो नाव पर खड़े हुए हैं एक तरफ एक्सट्रीमिस्ट की बात करते हैं एक तरफ सेकुलरिज्म की बात करते हैं तो हम दुधा में है अभी अभी हमने तय नहीं किया क्या करना चाहिए सर तो बोलता ना अपन लोकसभा तो तो अरे भाई मैं तो सुना मैंने तो सुना है लोग जो है बहुत लंबे पैसा खर्च करते हैं बाँटते हैं पैसे लोगों को लेकिन समाजवादी पार्टी वो काम नहीं करना चाहती समाजवादी पार्टी जो देश का कानून है जितना पैसा खर्चा उतने करके इलेक्शन लड़ना चाहती है लेकिन आजकल इतना ज़्यादा इन चीज़ों का चलन हो गया है कि जो रियल में लोगों की सेवा करना चाहते हैं जो रियल में समाजवाद लाना चाहते हैं और उनके पास पैसे नहीं लड़ने के लिए इलेक्शन वो जीत ही नहीं सकते अभी अगर आप जाकर सचमुच इंक्वायरी करें ये जो अभी इलेक्शन हुआ है यहाँ पे आंध्र प्रदेश में कौन सा वो है जो वहाँ पे एक एक आदमी पचास पचास करोड़ लोग बोलते हैं मुझे नहीं मैं तो कल कोई मुझे सवाल नहीं कर दे कि आप ऐसी बात कर रहे हो कोई एविडेंस मेरे पास नहीं है लेकिन ये बातें चल रही हैं रूमर कि इतने इतने रुपए खर्च होते हैं इतने इतने पैसे खर्च करके चुन के आने की ज़रूरत क्या है आप एक रुपया खर्च नहीं हो जनता से पैसे लो और लड़ो इलेक्शन ताकि आप बिल्कुल से लोगों की सेवा करने के भाव से आगे जाओ तो मैं समझता हूँ कि सही इलेक्शन हो सकता है नहीं मैं तो बोला ना मैंने बोला लोग कहते हैं कि इतने इतने रुपए खर्च होते हैं मैं सुन रहा हूँ सबसे कि बहुत पैसे खर्च होते हैं इलेक्शन में हम लोग नहीं पैसा खर्च करते लोग क्या दस करोड़ बीस करोड़ कोई कह रहा है कि अभी जो है इलेक्शन हुआ अभी कौन सा नया स्टेट बनाया हो जो में अभी वो नहीं नहीं तेलंगाना तिलंगा, कि एक एक सीट पे पचास पचास करोड़ खर्चा हुआ है ऐसा मैं सुनने आ रहा है तो मैं तो भाग जाता हूँ तो पीछे करी सब सुन करके। ऐसे होता है क्या लोकसभा नहीं, नहीं मुझे नहीं लगता कि मैं लोकसभा महाराष्ट्र में लड़ूंगा